जोता चप्पल पटे तुरंत एक आम लगेदेवा ना आमर बहुत बड़ बड़ समस्या समाधान हो पार ना। नमस्कार सांग मैंने जय जगन्नाथ केमती अच्छे समस्ते आशा करछि जगन्नाथ दयालु समस्ते बहुत भले थे। सांग मैंने बहुत भल भल टिप्स आनी शीत दिन बहुत बड़ा बड़ा टिप्स टी समय काढ़ी देखी नियंतु आपनकर बहुत किसी समस्या समाधान हो वीडियो कौट देखते दयाकर ना सर गलानी प्लीज कमेंट रे जनइबे आ शेयर कले समस्त समस्या ना छोट छोट समस्या को बहुत प्रॉब्लम हुए। तो चलते बढ़िया आम प्रथम टिप्स टी आम प्रथम टिप्स टी देखो सांग मैंने मटर हलदिया मटर जितेबाला आम घरे मटर तरकारी हुए घुगुनी जो कहुए मटर तरकारी आम ओडिया मानकर बहुत प्रिय थाए जितेबाला भी देले मटर तरकारी खाइबा को पसंद करेंगे। आपड़ जमी भी आपण मटर तरकारी आपड़ जमी आपण हिसाब से करुँच कि असुविधा नहीं किंतु कर सारा पर सेमती आपड़ रखिबेनि खाइबेनि। देखो बासन को काढ़ी आनिबे बेला को हांडी को नले काढ़ी देबे काढ़ी गरम गरम तरकारी रे गोटे छोट जिनसटे मिसेबे जोटा कि आम ओडिया घर मानकर बहुत प्रिय सेटा हूँ जीरा लंका भजा। आम जहाँ भी करूँ जीरा लंका भजा टी पकईले तार जो स्वादटा ना डबल हो जाए। गरम गरम तरकारी उपर जो जीरा लंका भजा टी पड़ जाए सी तरकार बास्ना पूरा एत बाहर आउ जिते साधार आपड़ करेंगे ना से बढ़िया टेस्ट दब। मुझे पिला करुँच बोलिका गोटे सैड्रे पकाउची आम आम खाइबा गोटे सैड्रे छोट पिला मोर खाती राग तेणुक गोटे सैड्रे मुझे पकाउची गरम गरम तरकारी जीरा लंका गुंडा टी पकईदेवे पकईकी घोड़े देवे गोलेबेनि से बास्ना जो मिसीज जिते आप खाइबे आपड़ से गोलिया गोली करके आपड़ मटर तरकारी को खाइबे। जीरा लंका गुंडा तो समस्ते जानते आम घर मानक डालमारे पकाऊ तरकारी पकाऊ बहुत प्रकार साधा तरकारी पकाऊ कि मटर तरकारी सांगे तार जो कॉम्बिनेशन ना पूरा मजा आसी जाए बढ़िया लगे। मटर तरकारी कहले बहुत लोकंर मुहर लाल बहिब कारण से भारी प्रिय खाद्यटी आम ओडिया घर मानक। आशा कर टिप्स टी पसंद आसो। चलते बढ़िया नेक्स्ट टिप्स मोर अटा को लेकिन जिते आम अटा चकुड़ा चकुड़ी करदे बेले बेले एमती हुए ना आम अटाटा चकुड़ी छाड़ी देचे सेटा कौन हुए ना पवन बाजिक सुखी जाए ऊपरटा ड्राई हो जाए बहुत हुए एमती। तापरे बेले बेले अटारे बहुत पानी पड़ी अटाटा टी नरम हो जाए आम कौन आउ थे अटा पकाऊ आप जोड़े मैटर गोटे कम करेंगे जब एमती सुखी जाइए अत्यधिक अधिक मॉइस्चर हो जाइए आपड़ अटा न पकईकि आपड़ कौन करेंगे तेल पकेबे ना आप अटा पकाउछंती अटा पकेबे पुणी टाण होगा पुणी पानी पकेबे एटा मिसमैच हो जाए पुणी आमको बहुत परिश्रम लगे तेल पकईकि आप भल कि लगे देकर घोड़े देवे 5-7 मिनिट तापर आसी टी चकुड़े देखिए जब पानी थी अधिक मॉइस्चर थाए सी सेट हो अटाटा जो सुखी जाइए सी सेट हो तापर जिते आप चकुड़ी बेला बेली कर रुटी परोटा जहाँ करेंगे ना से आहरी सफ्ट हो रुटीटा खाया को बहुत बढ़िया लगे। चलते बढ़िया नेक्स्ट टिप्स रे चाहा शीत दिन माने चाहा माने समस्त भारी प्रिय चाहा आपड़ जितेबाला भी पीउछंती सकाळ संध्या जितेबाला पीबे चाहा छणाछणी करदेबे चाहा छणाछणी करदेकी आपड़ से गोटे जिनस मिसईदेवे सेटा कला चाहा हो कि आमर क्षीर चाहा हो कि अमूल चाहा हो जेकोसी चाहा हो आप छणाछणी कर सारा पर टिके नाकू घी पकेबे से ठीक अच्छे घी माने नुह पूरा चामच घी बुड़ेबे से चामच जेतिकी घी लगे आप उठे आनिबे आ चामच घी आनिया दरकार नहीं से लगिक आसो तापर आप गरम गरम चाहे गोल देवे देखिए ये चाहाटी पीले भारी टेस्ट लगे जदि ठंडा होती ठंडाटा भल हो काश हो काश भल हो आपन को मजा लगे चाह पीवाई जो मैंने चाह लव डेफिनेटली एटा ट्राए करेंगे आ बढ़िया टेस्ट लगे आप सबुदिन टिके ट्राए करेंगे किंतु खरा दिन करेंगे ना शीत दिन वर्षा दिन ट्राए करेंगे आप बढ़िया लगे चाहाटी पीवाई। आशा कर चाह टिप्स टी समस्त को पसंद लगे जो मैंने चाह लवर यहीटा को जमी फॉलो करेंगे आउ चेष्टा करेंगे गाई घी टी पकड़ाई माने देसी घी है ठीक अच्छे। तो चलते बढ़िया आम नेक्स्ट टिप्स रे घी पैकेट को लेकिन घी पैकेट जिते आम घर को सौदारे पलि आसे आम सौदा घी जो आसे कड़ाकड़ी करके घी पैकेट को फोपाड़ी दो सेमती करेंगे घी पैकेट को रखिदेवे रखिकी कौन करेंगे गोटे दिन ता काम पूरा तमाम करेंगे केमती करेंगे आप कौन करेंगे कटाकटी करेंगे ठीक अच्छे मैंने दाड़ू कटाकटी करेंगे गोटे सैड रखिए कटाकटी करेंगे जिते घी आप अच्छे हाँ डालडा घी बिल्कुल करेंगे मु घी को माने अर्थ माने देसी घी कथा कहूँ जोटा कि भात में पकई खाऊ तो तापर पकया पकड़ी कटाकटी करके खोलीदेवे देखिए केते घी भितर पुणी रही जाइए भी यूज करना कहीं फोपाड़िया सांग मैंने आम पैसा देकी सब जिन किणिकी आणुचे ना मोर कहबार अर्थ अच्छे सब कम आम पूरा बढ़िया कि निपटेवा। तो मु रुटी करूली जिते कटाकटी कली देखिए एत घी बाहर मुझे रुटी कौन कली लगे सेमती रुटी परोटा आप कर सारिकी लगेदेवे खाइबे एमती भी आम टी घी कहीं घी आजिकल बहुत महंगा आसला सांग मैंने मु पर्सनाली कहूँ घी बहुत महंगा तेणुक घी लोक ना टिके पकई खाती तो यही सब पॉलिथिन जो आम पैकेट जो घी अच्छे भी आम काढ़ी नवा ठीक अच्छे। तो आशा कर छोट टिप्सटा आपको साहाଯ୍य कर आपको घी पैकेट को आप सेमती फोपाड़े एमती करेंगे कि तेल पैकेट करेंगे ना डालडा घी करेंगे ना केवल हूँ देसी घी वीडियो कौट देखते दयाकर आप
ଆପଣ नाशर कले प्लीज कमेंट जनइबे ताकि मत जना पड़ो किए कौटी देखुं के लाभवान होती कर सारा गोटे कमेंट निहाती भाव पकेबे बढ़िया लगे देखापी। तो नेक्स्ट टिप्स चलते पढ़ा चप्पल को लेकर शीत दिन माने ही ठंडा काश ज्वर समस्त को हुए तो आम सब घरे गोटे गोटे स्लीपर यूज करूँ छोट पिला हो बड़ लोक हो करवा कथा कारण जो एत सब रोग बीमारी होम से भी बंचिक रहा कथा घर भितर केवल आम से चप्पल को बाहर को नबानी घर भितर गोटे गोटे स्लीपर समस्त थाए छोट छोट शूज पिलांकर थाए तो ये स्लीपर जो थाए छोट बड़ जहाँ भी हो देखो घरे मुझे स्लीपर यूज करे फ्लोर बहुत ठंडा रुए देह खराब हुए तो आम कौन करूँ चप्पल टी पिंधि नौ किंतु आमर जो शीत दिन कौन हुए ना गोईठी फाटे आमर आंगुठी ऊपर जो सी क्राक हो आसे पाद तल फाटी जाए आमर कौन फ्लोर बाजिक ही फाटे सांग मैंने एक्सेस ठंडा आम बॉडी टेम्परेचर अप एंड डाउन हो गले फाटिबो तापरे मॉइस्चर ये सब जिन मिसामिशी करके जो आम चप्पल पिंधु कौन हुए ना चप्पल पछपटे बकलेस न थाए स्लीपर जब आम पिंधे खाली स्लीपर पिंधले घरे कौन कम कला बेले आम जल्दी एपट सेपट हो ता अर्थ कौन बेले बेले चप्पलटा आम स्लीपरटा बाहर को पादर खसी जाए पिला पादर तो प्राय चप्पल खसी जाऊ कारण स्लीपर सेट हुए पिला आंगुठी छोट छोट पेला ही नए सी सेट हुए आम से जगह कौन करवा आपड़ तो चप्पल पिंधती चप्पल जगह सॉक्स यूज करेंगे कहीं कहूँ देखो खाली सॉक्स यूज करेंगे कहीं खाली सॉक्स यूज कले गोड़ खसे आउ ओदाटा सांगे सांगे सोक कर नब आपको ठंडा अधिक हम आ बहुत पिला सॉक्स रे गोड़ खसे आम टाइल फ्लोर मार्बल फ्लोर तो आप चप्पल जो पिंधुंट चप्पल उपरे सॉक्स पिंधे मोटा सॉक्स पिंधे जदि खाली सॉक्स पिंधुंट भितर चप्पल पुरातु ना चप्पल पिंधुंट सॉक्स पुरातु सिंपल जिनस आप देखिए आम खाली चप्पल पिंधले कौन हुए आमर से ही ठंडा पाद तो ठंडा लगुव जो बासन माजुवे सिंक पाखे पानी छिटिकी पाद उपर पड़ा सिंपल है पुणी आमको ठंडा धरला पुणी आमको शीत लगुव आप सॉक्स टे पिंधे कौन हम ना आप पादटा पूरा सिक्योर रहा आ पिलाମାନଙ୍କୁ दयाकोरी पिंधेबे निहाती भाव आजिकल बहुत प्रकार रोग बाहर पिलाମାନଙ୍କୁ सिक्योर करके रखु तापर आप शोला बेले काढ़ी नेबे सब सॉक्स फॉक्स काढ़ीदेवे जदि चप्पल काढ़ीदेवे सॉक्स पिंधिकी रहा आपको इच्छा छोट टिप्स टे कि शीत दिन समस्त को साहाय्य कर घरे जी भी ठंडा रोग अच्छा नॉर्मल लोक आप सॉक्स पिंधु आपको बहुत साहाय्य मिल केमती लगला वीडियो कमेंट जनइबे चलते देखा काली टिप्स सांग मैंने से पर्यंत रोचे जय जगन्नाथ टिप्स गुड़ाक सब बहुत हेल्प आपड़ थे करूँ घरे जो आपको साहाय्य मिले आप निहाती भाव खुशी मत कमेंट पकेबे कमेंट करेंगे भल भल फीडबैक देवे ता मोटिवेशन बहुत मिल आहरी नुआ नुआ टिप्स आपण आने तो रही सांग मैंने जय जगन्नाथ।